तो यहाँ देख सकते हैं सविता कूलर और फ्रिज सबको साफ कर रही है। बहुत देखिए। कचरा हो गया है, हाँ, बहुत गंदा है। गंदा हो गया है। हाँ, देखिए यहाँ फ्रिज को साफ कर रही है और कूलर को भी देख सकते हैं गंदा हो गया है, तो थोड़ा ये साफ कर दे रही है। काफ़ी दिन से साफ़ सफाई नहीं हुआ है, तो ये थोड़ा साफ कर रही है कूलर सबको ना रे। हाँ, देखिए ये साफ कर रही है, देख सकते। गंदा हो गया है कूलर फ्रिज। देखिए कूलर फ्रिज सब गंदा हो गया है, तो ये साफ कर रही है ना। देखिए देख सकते साफ कर रही है कॉलिंग से। देखिए किस तरह साफ कर रही है पूरा एकदम।